अस्सलाम असलम नाजरीन आज हम एक ऐसे मौजू पर बात करने जा रहे हैं जो हम सब के लिए अहम है वज़न बढ़ने की वजूहत अक्सर लोग सोचते हैं कि वजन बस ज्यादा खाने से बढ़ता है लेकिन हकीकत इससे कहीं ज्यादा पेचीदा है तो आई वज़न बढ़ने के डस्ट साइंसी वजूहत पर बात करते हैं और हर सबक के साथ एक तहकीक का हवाला भी देंगे ताकि आपको मुकम्मल मलूम मिल सके सबब नंबर एक गैर मुतवाजन गजा एंड हेल्थी डाइट अगर आप रोजाना जंक फूड खा रहे हैं चाय के साथ बिस्कुट के डब्बे खाली कर रहे हैं और सॉफ्ट ड्रिंक से दिल बहला रहे हैं तो वजन बढ़ना लाजमी है रिसर्च के मुताबिक जंक फूड और शुगर से भरपूर वज़ा न सिर्फ वजन बढ़ाती है बिल्कुल मोटापे के साथ कई बीमारियों को भी दावत देती है हवाला रिसर्च मुलाहजा करें सबब नंबर दो जिसमानी सरगर्मी की कमी लैक ऑफ फिजिकल एक्टिविटी अगर आपका ज्यादा वक्त बैठकर मोबाइल देखने टीवी देखने देखने सोने में गुजरता है तो आपका जिस्म इजाफी कैलोरीज जलाने में नाकाम हो जाता है रिसर्च के मुताबिक कम जिस्मानी सरगर्मी मेटाबॉलिज्म को सुस्त कर देती है जिसकी वजह से जिस्म में चर्बी जखीरा होने लगती है हवाला रिसर्च मुलाहजा करें सब नंबर तीन नींद की कमी लैक ऑफ स्लीप रात देर तक जागना मोबाइल पर लस देखना और सुबह अलार्म के बावजूद न जागना ये सब आपके वजन बढ़ने का सबक बन सकता है रिसर्च बताती है कि नींद की कमी घिरे ले और लेन हारमोन में बिगाड़ पैदा करती है जिससे भूख ज्यादा लगती है और मेटाबोलिज्म कमजोर हो जाता है हवाला रिसर्च मुलाहजा करें सबक नंबर चार जहनी दबाव स्ट्रेस एंड एंगजाइटी अगर आप हर वक्त दबाव में रहते हैं तो आपके जिस्म में कॉटसोल नामी हार्मोन बढ़ जाता है जो जिस्म में चर्बी जमा करने में मदद देता है रिसर्च के मुताबिक तनाव की हालत में ज्यादातर लोग मीठा और काब्रीच खाने खाते हैं जो वजन बढ़ाने में मदद देता है हवाला रिसर्च मुलाहजा करें सब्बर पाँच हार्मोनी अदम था पी सी ओ पीसीओएस या इंसुलिन का अदम तोन वजन बढ़ने की बड़ी वजूहत में शामिल है रिसर्च के मुताबिक हारमोनी तब्दीलियाँ जिसम के मेटाबोलिज्म को सुस्त कर देती है जिसकी वजह ऐसी वजन बढ़ने लगता है हवाला रिसर्च मुलाहजा करें सबब नंबर छः, दवाइयों का इस्तेमाल मेडिकेशन ड्राग्स कुछ दवाएं जैसे एंटीडेंट स्टेराइड और इंसुलिन वजन बढ़ने का सबब बन सकती है रिसर्च के मुताबिक कुछ मखसूस दवाएं मेटाबॉलिज्म को कम कर देती हैं या भूख बढ़ा देती हैं, जिससे वजन बढ़ता है हवाला रिसर्च मुलाहजा करें सबब नंबर सात उम्र में इजाफा एजिंग एंड स्लो मेटाबोलिज्म उम्र बढ़ने के साथ मेटाबॉलिज्म सुस्त हो जाता है जिससे जिस्म में चर्बी ज्यादा जमा होने लगती है रिसर्च के मुताबिक 30 साल के बाद मेटाबॉलिज्म हर 10 साल में 2 से 3 फीसद कम हो जाता है जिससे वजन बढ़ने के इम्कान बढ़ जाते हैं हवाला रिसर्च मुलाहजा करें सब नंबर आठ जीनियातीनेटिक्स एंड फैमिली हिस्ट्री अगर अब के वाले मोटापे का शिकार थे तो अब के वजन बढ़ने के इम्कान ज्यादा है रिसर्च के मुताबिक जीनियाती तौर पर कुछ लोग चर्बी ज्यादा जमा करने की सलाहियत रखते हैं जिसकी वजह से वो तेजी से वजन बढ़ाते हैं हवाला रिसर्च मुलाहजा करें सबब नंबर नौ इंसुलिन की मुजाहमत, इंसुलिन रेजिस्टेंस एंड डायबिटीज आपने अक्सर सुना होगा कि शुगर हो गई है लेकिन क्या आप जानते हैं कि इंसुलिन की मुजाहमत वजन बढ़ने की एक बड़ी वजह है जब हमारा जिस्म इंसुलिन के खिलाफ मुजाहमत पैदा कर लेता है तो शुगर को सही तरह इस्तेमाल नहीं कर पाता जिससे ज्यादा चर्बी जखीरा होने लगती है रिसर्च के मुताबिक इंसुलिन की मुजाहमत मोटापे का बाइस बुनती है खास तौर आरोप पेट के अर्द गिर्द चर्बी बढ़ाती है अगर आपका वजन बगैर किसी वजह के बढ़ रहा है तो शुगर लेवल चेक करवा लेना बेहतर होगा हवाला रिसर्च मुलाहजा करें सबब नंबर दस नींद की खराबी स्लीप डिस एंड ओबिसिटी अगर आप नींद के दौरान खराटे लेते हैं बार बार नींद टूटती है या नींद मुकम्मल नहीं होती तो ये वजन बढ़ने की एक छपी हुई वजह हो सकती है रिसर्च के मुताबिक नींद की खराबी खासतौर पर स्लैप एपनिया स्लीप एपनिया जिसमें ऑक्सीजन की कमी और मेटाबॉलिज्म में खराबी पैदा करती है जिसकी वजह से चर्बी तेजी से जमा होती है अगर आपको नींद के मसाइल हैं तो फौरी तौर पर डॉक्टर से रुजू करें हवाला रिसर्च मुलाहजा करें तो दोस्तों ये थे वजन बढ़ने के 10 साइंसी असबाब अगर आप भी उनमें से किसी वजह का शिकार हैं, तो अपनी जिंदगी में मुस्बत तब्दीलियां लाएं और वजन को कंट्रोल में रखें अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलें शुक्रिया और सेहतमंद रहें